आयुर्वेद चिकित्सा पद्धति 3 प्रवृत्तियों की बात करती है: कफ, पित्त और वायु। आज हम इन्हें अपने विचार, व्यवहार और कार्यकलापों से जोड़कर देखेंगे और ये जानेंगे कि कफ, पित्त या वायु में से कौन सा दोष हम पर अधिक प्रभाव रखता है और अपनी आदतों को बदलकर हम इसे कैसे संतुलित कर सकते हैं। अब इसे समझने के लिए हम घर की सफाई, जो एक बहुत कॉमन सा काम है, जो हर कोई करता है, इसे 3 अलग अलग लोगों को देते हैं। पहला व्यक्ति काम को बहुत तेज़ी से शुरू करता है। वो जल्दी जल्दी इधर उधर बिखरी हुई चीज़ों को उनके स्थान पर रखता है, फिर जाले झाड़ता है। तभी उसे याद आता है कि किसी व्यक्ति से आज उसे बहुत ज़रूरी बात करनी थी और अगर ऐसा नहीं किया तो वो बुरा मान जाएगा। इसलिए वो सारा काम छोड़कर फ़ोन उठाता है और उस व्यक्ति से बात करता है, फिर अपने काम पर लौटता है। अब वह चादरें बदलता है, टीवी, फ्रिज को गीले कपड़े से साफ़ करता है। तभी उसे याद आता है कि आज बिजली का बिल भरने की आखिरी तारीख है और इसलिए कंप्यूटर पर ऑनलाइन बिल की पेमेंट करने लगता है। क्या आप समझ पा रहे हैं कि ये वायु दोष है? जैसा कि वायु की प्रवृत्ति है, ये खाली स्थान भरती है। जब किसी काम की लय या क्रम टूट जाए या किसी काम पर आप पूरी तरह से फोकस ना कर पाएँ, केंद्रित ना कर पाएँ, तो ये अवस्था उत्पन्न होती है। ऐसे लोगों का पाचन ठीक प्रकार से नहीं हो पाता, बीच बीच में वाइट बन जाते हैं या गैस आ जाती है और आजकल एक बहुत कॉमन डिजीज़, जिसे हम इंग्लिश में इरिटेबल बॉयल सिंड्रोम कहते हैं, इससे पीड़ित रहते हैं। यानी फ्रेश होने पर भी पेट में भारीपन का महसूस होना या पूरी तरह से खाली ना महसूस करना। डर, भय या अत्यधिक जिम्मेदारियां लेने से ऐसी अवस्था उत्पन्न होती है। ऐसे लोग शरीर से दुबले पतले रहते हैं। याद रखें कि जरूरी नहीं है कि कोई व्यक्ति हर समय किसी दोष, कफ, पित्त, वायु से ग्रसित हो, पर अगर वायु किसी की स्वाभाविक प्रवृत्ति है तो ये आपको आसानी से दिखाई देगी। इस प्रवृत्ति की अच्छाई ये है कि ऐसे लोग एक समय में कई काम या कई बातें हैंडल कर सकते हैं। ये बहुत फुर्तीले होते हैं, हर दिशा में अनंत विस्तार में विश्वास रखते हैं। पर अगर इस प्रवृत्ति की अधिकता से आपके काम की क्वालिटी गिर गई है, आप पेट में भारीपन महसूस करते हैं, किसी आवश्यक कार्य के भूल जाने या छूट जाने से तनाव में रहते हैं, तो आपको अपने व्यवहार में स्थिरता लानी चाहिए। एक रूटीन या टाइम टेबल के अनुसार काम करें और अगर बीच में कोई काम याद आए तो उसे लिख लें और आगे किसी समय के लिए प्लान करके पूरा करें। और याद रखें कि आप अकेले नहीं हैं जिसने पूरी दुनिया अपने कंधों पर उठा रखी है और हम चाहे कितना भी भाग लें, कुछ न कुछ तो छूट ही जाना है। ये तो हुआ वायु दोष। अब दूसरा व्यक्ति काम को पूरी ताकत के साथ शुरू करता है। वो बड़ी सफाई से इधर उधर बिखरी हुई चीज़ों को उनके स्थान पर रखता है, फिर जाले झाड़ता है। ऐसा करते हुए ये ध्यान रखता है कि कहीं कोई चीज़ छूट न जाए। फिर चादरें बदलता है, टीवी, फ्रिज आदि को गीले कपड़े से साफ़ करता है, नीचे फर्श पर गिरी हुई गंदगी को भी साफ़ करता है। अब चूँकि वो ऐसा बिना रुके और अपनी पूरी शक्ति को लगाकर कर रहा है, इसलिए थोड़ी देर में उसकी सांसें तेज चलने लगेंगी, चेहरा लाल हो जाएगा। ध्यान दें कि ये पित्त की प्रवृत्ति है। अधिक ऊर्जा की प्राप्ति के लिए खाने को पचाना होगा और इसके लिए हमारी ग्रंथियों से पित्त रस, जो कि एसिड जैसा है और जिसका काम जलाने का है, उसका स्राव ज़्यादा से ज़्यादा होगा। ऐसे में भूख बार बार लगती है, पर चूँकि प्रॉपर रेस्ट नहीं मिल रहा है, इसलिए भोजन पचता नहीं है। कब्ज, खट्टे डकार बनते हैं। काम के अभाव में वजन भी जल्दी बढ़ता है। ज़्यादा ताकत के इस्तेमाल से ब्लड प्रेशर भी बढ़ता है। क्रोध, नाराज़गी, अहंकार, ये सभी स्वाभाविक गुण हैं। अच्छाई ये है कि ऐसे लोग बहुत डिसिप्लिन होते हैं, उनके काम में क्वालिटी होती है, ये अपना काम कम समय में अच्छी तरह से करते हैं, इसलिए दूसरों के काम में कमियां दिखना स्वाभाविक है। मैं फिर कहूँगा कि अलग अलग परिस्थितियों में अलग अलग कार्यों के दौरान हमें किसी व्यक्ति विशेष में अलग अलग प्रवृत्तियाँ दिख सकती हैं, पर अगर पित्त आपकी स्थायी प्रवृत्ति है तो आप प्रायः नाराज और क्रोधित दिखाई देंगे। हाई ब्लड प्रेशर व कब्ज की शिकायत रहेगी। अगर ऐसा है
तो आप काम को बीच बीच में विराम दें, शरीर को हल्का छोड़ें, गहरी सांस लें और कुछ हल्के फुल्के कामों को करने की आदत डालें जिनका कोई बहुत ज़रूरी टारगेट या उद्देश्य ना हो, जैसे कि पार्क में टहलना, पौधों में पानी डालना, बच्चों के साथ खेलना। और हाँ, हर इंसान उस परम पिता परमेश्वर की अनुपम कृति है, इसलिए उसमें अच्छाई देखें, सम्मान दें और प्रेम भाव रखें। ये आप दूसरों के लिए नहीं बल्कि अपने बेहतर स्वास्थ्य के लिए करने वाले हैं। ये तो हुई पित्त की बात। तीसरा व्यक्ति काम शुरू करता है। धीरे धीरे और सफाई से वो इधर उधर बिखरी चीज़ों को उनकी जगह पर रखता है, जालों की सफाई करता है, थोड़ी देर बैठकर देखता है कि घर अब पहले से बेहतर दिखने लगा है। फिर वो चादरें बदलता है, टीवी फ्रिज को गीले कपड़े से साफ करता है, नीचे गिरी गंदगी की भी सफाई करता है। पूरी सफाई के बाद भी काम दिमाग में बना रहता है। ऐसा लगता है जो बिस्तर बदला है उसे धुल भी दिया जाए और फर्श को पानी से साफ करके ये और भी बेहतर दिखाई देने लगेगा। आप समझ पा रहे हैं कि ये कफ की प्रवृत्ति है। ये एक चिपचिपा स्टिकी पदार्थ है जो चीज़ों को जोड़ने के काम आता है। अब हम काम करते हुए थक गए हैं, शारीरिक रूप से भी और मानसिक रूप से भी, पर हम उसे छोड़ नहीं पा रहे हैं। ऐसे में श्वास का रुद्ध हो जाना है, यानी कि उसके प्रवाह में अवरोध बनना, जुकाम, खांसी, थकान, सिर दर्द आदि की शिकायत होना स्वाभाविक है। इसका प्रमुख गुण लोभ या लालच है। अच्छाई ये है कि ऐसे लोग अपने काम में रुचि लेते हैं और परफेक्शन की हद तक या चीज़ों को बहुत बेहतर बनाने की इनमें क्षमता होती है। प्रेम भाव होता है और जिस चीज़ की इच्छा है उसका संचय कर सकते हैं, जैसे धन, दौलत आदि। पर यदि आप मौसम बदलने पर आसानी से बीमार हो जाते हैं, सर्दी, खांसी, जुकाम आदि से परेशान रहते हैं, आराम पसंद हो गए हैं, वज़न बढ़ गया है, आपके आसपास के लोग आप में सुस्ती रहने या स्लो रहने की शिकायत करते हैं, ज़रूरी काम ना करने की शिकायत करते हैं, तो आपको अपने काम की समय सीमा तय करनी होगी। सभी कार्यों को करें और उन्हें उचित समय दें। गैर जरूरी काम समझकर या सही समय के इंतज़ार में चीज़ों को छोड़ें नहीं। खेल कूद में हिस्सा लें, व्यायाम नियमित रूप से करें, दौड़ें और शरीर को एक्टिव यानी क्रियाशील रखें। याद रखें कि एक्सेस ऑफ एवरीथिंग इज़ बैड, यानी अति हर चीज़ की बुरी होती है, चाहे हम उसे कितना भी अच्छा क्यों न माने, जैसे कि देर तक पढ़ना या ज़रूरत से ज़्यादा आराम करना। तो सब कुछ संतुलन में करें। तो हमने इन तीनों दोषों को एक बहुत सामान्य उदाहरण द्वारा समझा। मैं स्पष्ट कर दूं कि ये दोष हमारे शरीर में अधिक समय तक बने रहकर हमारे इम्यून सिस्टम यानी रोग प्रतिरोधक क्षमता को कमज़ोर करते हैं और हम बाकी बड़ी बीमारियों के आसानी से शिकार बनते हैं। इसलिए अपनी आदतों में सुधार करके हमें इन प्रवृत्तियों को संतुलित रखना चाहिए और अपने जीवन को बेहतर और स्वस्थ बनाए रखना चाहिए। अपने विचार और सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। नमस्कार।